بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد آج کا جو ہمارا ورک شاپ ہے وہ ہے دا فقہ آف ای ایم آئی. ای ایم آئی کا بہت زیادہ رواج اس وقت ہے. ای ایم آئی پر لین دین بزنس کا ایک بہت بڑا حصہ ای ایم آئی کے ذریعے سے ہو رہا ہے. تو شرعی اعتبار سے ہم دیکھیں گے ای ایم آئی نظام کے تعلق سے شریعت کیا کہتی ہے, قرآن حدیث نے کیا احکامات دیے ہیں, کون سی صورتیں اس کے اندر جائز ہیں, کون سی صورتیں جائز نہیں ہیں, کون سا ای ایم آئی سسٹم ہم اختیار کر سکتے اور کون سا اختیار نہیں کر سکتے, کس میں کیا خرابی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم آج کے اس ورک شاپ میں سمجھیں گے. تو پہلی چیز دیکھیں آپ, ای ایم آئی ہے کیا, واٹ از ای ایم آئی. ای ایم آئی کا فل فارم جو ہے جیسے ایوری منتھ انسٹالمنٹ, تو ہر مہینہ قسط ادا کرنا. ایک اس کی حقیقت کیا ہے, علماء نے کتابوں کے اندر لکھی ہے, مجمع الفقہ الاسلامی والیوم نمبر 7 پیج نمبر 596, اس میں ای ایم آئی کی حقیقت یہ لکھی ہے کہ بیچنے والا وہ اپنی چیز کو, اپنے پروڈکٹ کو خریدنے والے کو پیسے دینے سے پہلے دے دے اور لینے والا پیسے انسٹالمنٹ پہ دے, یعنی منتھلی وہ ای ایم آئی کے ذریعے سے دے. اس کی مدت طے ہو جائے کہ بھائی 12 مہینے میں, 20 مہینے میں, تو یہ اس کو ای ایم آئی کہتے ہیں, یعنی قسط وار بے کہتے ہیں اس کو, شریع اصطلاح میں کہتے ہیں اس کو قسط وار بے, قسطوں پر ادا کرنے والا ایک نظام. اس چیز کو تو آپ سمجھتے ہوں گے. اس کے بعد دیکھیں آپ, ای ایم آئی کے اندر دوسری چیز یہ ہے کہ ای ایم آئی کا ثبوت. یہ ای ایم آئی کا جو نظام ہے یہ اب کا نہیں ہے بلکہ بہت پرانا, زمانے نبوی میں بھی یہ نظام تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں بھی ای ایم آئی کا ثبوت ملتا ہے. اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ان کے پاس ایک صحابیہ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ آئی اور آ کر کہا کہ میرے مالک نے مجھے مکاتبہ بنا دیا, مجھے اب 5 اوقیہ چاندی 5 سال میں انسٹالمنٹ پہ دینا ہے, یعنی ای ایم آئی کر دیا, ای ایم آئی یعنی ہر مہینہ چند درہم مجھے دینا ہے تو 5 سال میں میں آزاد ہوں گی. اس زمانے کے اندر غلام باندیوں کا رواج تھا, تو غلام کے ساتھ, باندی کے ساتھ ایک طریقہ یہ ہوتا تھا اس کو آزاد کرنے کا کہ میں نے تجھے خریدا ہے 500 درہم میں, اب تو 500 درہم کما کے مجھے دے دے تو میں تجھے آزاد کر دوں گا. اب وہ 500 درہم کے لیے 5 سال کی مدت دیتے تھے, طے ہوتی تھی, یا 6 سال کی مدت طے ہوتی تھی, تو یہ بھی ای ایم آئی تھا. بخاری شریف والیوم نمبر 1 پیج نمبر 347 اس میں یہ حدیث موجود ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی. علماء نے لکھا ہے کہ وہ اوقیہ جو کہتے ہیں وہ ایک اوقیہ چاندی 400 درہم کا ہوتا ہے, 400 درہم ایک اوقیہ, تو 5 اوقیہ انہوں نے طے کیے تھے, تو 5 اوقیہ کے کتنے ہوتے ہیں, 2000 درہم انہوں نے 5 سال میں دینے ہیں. اگر 5 سال میں 2000 درہم کو ڈیوائڈ کریں گے تو کتنے ہوں گے, دیکھو ہر منتھ کتنے,
क्या होंगे भाई? 33 दिरहम्स 33.33 होते ना, ठीक है। तो हर मंथ उनको पे करना था 33.33 दिरहम, ठीक है। तो ये एक यानी ईएमआई का एक निज़ाम था जो अहद नबवी में पाया जाता है, आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी एक निज़ाम था ये। दूसरी मुस्लिम शरीफ की हदीस है, वॉल्यूम नंबर 1 पेज नंबर 494। हज़रत बलीरा रदी अल्लाह अन्हा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा के पास आई और आकर कहा कि मुझे मेरे मालिक ने मुकातबा बनाया और 9 औकिया चांदी 9 साल में अदा करना है मुझे। यानी सहाबिया वही है लेकिन हदीसें दो अलग अलग किताबों में आई हैं। बुखारी में 5 साल का जिक्र है और मुस्लिम शरीफ में 9 साल का जिक्र है। तो 9 साल तक उनको यानी इजाज़त थी कि 9 साल तक आहिस्ता आहिस्ता हर महीना पे करें वो। तो ईएमआई का सबूत मिलता है, इसे बताना यही है कि भाई ईएमआई नई चीज़ नहीं है, ईएमआई बहुत पुरानी चीज़ है। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी ईएमआई का एक निज़ाम था, उस ज़माने के अंदर भी सहाबे कराम अपने बिजनेस में ये एक ऑप्शन लोगों को देते थे कि आप या तो डायरेक्ट पूरे पैसे दे के पेमेंट करके चीज़ ले लो या फिर आप इसको इंस्टॉलमेंट पे दो, यानी किस्तवार आप अदा करो। तो ये दो ऑप्शंस सहाबा के दौर में भी थे, आप अलैहिस्सलाम के दौर में भी थे। समझ में आ गई है? इसके बाद देखिए आप ईएमआई की सूरत में कीमत की ज्यादती। ईएमआई की सूरत में कीमत की ज्यादती ये भी एक चीज है, यानी आप अगर बहुत सारी ऐसी होती ना बिजनेस डील ऐसी होती कि अगर आप जो है फुल पेमेंट करके चीज लेंगे तो आपको वो चीज 40,000 में मिलेगी, आप ईएमआई पे लेंगे तो वो चीज 50,000 में मिलेगी। तो 10,000 का जो इजाफा हो रहा है तो ये इजाफा दुरुस्त है नहीं दुरुस्त है? क्योंकि ईएमआई का निजाम पुराना था, पहले से है, इस वजह से ईएमआई निजाम के अंदर उलमा ने सारी तफसीलात लिखी। अइमा अरबा और जम्हूर उलमा ने इसको जायज करार दिया है कि अगर आप ईएमआई पे लेंगे तो प्रोडक्ट की कीमत ज्यादा होगी, अगर आप फुल पेमेंट करके लेंगे तो उसकी कीमत कम होगी, इसको जायज लिखा है। क्यों? वजह लिखिए, बहुत सी कवाया फिकहिया मुआसरा किताब है, वॉल्यूम नंबर 5 पेज नंबर 7। इसके अंदर उन्होंने तशरीह की है कि ये जो ज्यादा हो रहा है ईएमआई में आपका जो है रेट ज्यादा हो रहा है, वो रेट वो प्रोडक्ट की कीमत है। यानी आप जैसे मिसाल के तौर पे कोई भी आप चीज लेंगे, जैसे लैपटॉप है, ये लैपटॉप अभी ये 40,000 का है लेकिन ये 4 साल के बाद ये खुद 50,000 का हो जाने वाला है, क्योंकि आप 4 साल के बाद कोई भी चीज खरीदेंगे तो कीमतें बढ़ती हैं हर चीज की, तो 4 साल के बाद कीमत बढ़ जा रही है। तो 4 साल तक जो ईएमआई पे आप लेंगे तो वो कीमत कैसे भी बढ़ेगी, तो उलमा ने इस वजह से उसको जायज लिखा है। यानी प्रोडक्ट की कीमत हालात के हिसाब से बदलते रहती है, इस वजह से ईएमआई में अगर आपको ज्यादा पे करना पड़ रहा है तो ये सूरत जायज है। समझ में ये बात? दूसरी चीज उलमा ने लिखा है बदाइउ सनाया, एक किताब है अल्लामा कासनी रहमतुल्लाहि अलैह की, उन्होंने लिखा है कि मुद्दत की वजह से समझ में ज्यादती होती है। बदाइउ सनाया वॉल्यूम नंबर 4 पेज नंबर 466। इसके अंदर उन्होंने लिखा है कि आपको जो मोहलत मिल रही है
ईएमआई में आपको मोहलत मिल रही है, यानी वक्त मिल रहा, तो उस वक्त का, वक्त की वजह से समय में इजाफा हो गया, यानी माल, यानी आपके जो कीमत है प्रोडक्ट की, जो कीमत है उसमें इजाफा होगा मुद्दत की वजह से। यानी आपको 6 महीने तक उसको झेलना है, जो भी, यानी जो भी कंपनी आपको प्रोडक्ट दे रही, आप मोबाइल लिए, फौरी ले लिए तो फौरी पैसे मिल जाएंगे उसको, आप फौरी नहीं भी नहीं दे रहे हैं, आप 2 साल तक दे रहे हैं उसको, तो 2 साल तक सब्र करके उसको लेना है, तो 2 साल की मुद्दत में जो सब्र करने का मसला है और वो मुद्दत 2 साल तक उसको आपसे वसूल करने में लगाना है, तो उस वजह से वो ज्यादा ले सकता है। समझ में आ रही, नहीं आ रही बात? सबको समझ में आ रही ना? अच्छा ठीक है। इसी तरह अलबहरुर राहिब एक किताब है, बहुत मुस्तनद, अल्लामा इब्ने नुजैम मिस्री रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, उन्होंने लिखा है कि उदार बे में बे की ज्यादती के साथ बेचना, समन की ज्यादती के साथ बेचना जायज है। यानी आप कोई भी चीज नकद ले रही तो कम कीमत में फरोख्त कर सकते हैं, और उधार ले रहे आप, यानी ईएमआई पे ले रहे आप, तो उस पर ज्यादती ले सकते, ज्यादा ले सकते, ये जायज है। क्यों जायज है? उलमा ने लिखा है कि इसमें दोनों का फायदा है, दोनों का, किसका किसका फायदा है, बेचने वाले का भी फायदा, खरीदने वाले का भी फायदा है। बेचने वाले का फायदा यह है कि उसको कीमत ज्यादा मिल रही, कीमत ज्यादा मिले ना, 30,000 के बदले 40,000 मिले। आप मोबाइल लेंगे तो आपको 30,000 है, लेकिन आप उसको ईएमआई पे लेंगे तो 40,000 में मिली, मिसाल के तौर पे, तो आप बेचने वाले को 10,000 रुपए एक्स्ट्रा मिले तो उसका फायदा है। खरीदने वाले का फायदा यह है कि उसको मोहलत मिल रही, उसके पास अभी 30,000 नहीं है, वो 30,000 जमा भी नहीं कर सकता एक साथ, तो उसको ये मोहलत मिल रही कि 30,000 पर मंथ, यानी 1,000-2,000 जमा करके वो दे दे सकता है। तो दोनों का फायदा है इसमें। फतावा इस्लामिया किताब है, वॉल्यूम नंबर 2, पेज नंबर 747। इसमें उलमा ने लिखा है कि दोनों के फायदे होने की वजह से इस तरह के बिजनेस डील को जायज किया है, उलमा ने जायज लिखा है कुरान और हदीस की रोशनी में। तो एक बात क्लियर है कि आप कोई भी चीज फुल पेमेंट करके ले रहे हैं तो कम में, ईएमआई पे ले रहे हैं तो ज्यादा पे दे सकते हैं और उसको ले भी सकते हैं।